हाय फ्रेंड, एक बार फिर से एक्सपर्ट के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि जानते हैं कि एक्सपर्ट लैपटॉप रिपेयरिंग कोर्स, एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स, एडवांस प्रिंटर रिपेयरिंग कोर्स, सीसीटीवी रिपेयरिंग कोर्स, डेटा रिकवरी कोर्स, हमारे यहाँ कई तरीके के कोर्स होते हैं। तो अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हैं तो स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आ रहा है उस पर आप कॉल कर सकते हैं। चलिए, आज का जो बेसिकली हमारा टॉपिक है मोबाइल, आप देख सकते हैं मोबाइल में हमारे पास डिफरेंट के जितने भी मॉडल है उसमें हम रिकवर मोस्टली को कराते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है सैमसंग, वीवो, asus, लेनोवो, ओप्पो, वीवो, मोस्टली सारे फ़ोन हम लोग कराते हैं जो मार्केट में अभी रनिंग है, सारे फ़ोन उस पर हम लोग कराते हैं। और जैसा कि आप जान रहे हैं कि जो मोबाइल में दो तरीके से प्रॉब्लम आता है, एक सॉफ्टवेयर से, एक हार्डवेयर से। तो सॉफ्टवेयर से प्रॉब्लम आता है तो सॉफ्टवेयर के कंडीशन में हम सारे फ़ोन को जो है प्रॉपर फ्लैशिंग बताते हैं। फ्लैशिंग में जैसे बूट रिपेयरिंग का कॉन्सेप्ट, टच सेपरेट करना बताएंगे, डिस्प्ले कैसे लगाएंगे, ये सारी चीज़ें इसमें हम आपको बताएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।